नमस्कार दोस्तों, ज्ञान की बातें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। और आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ शहद से खांसी का इलाज कैसे करें। शहद खाने में बहुत मीठा होता है, लेकिन इसके बावजूद भी बहुत सारे लोग शहद का सेवन नहीं करते हैं, जबकि शहद खाने के फायदे ही फायदे हैं। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ, अगर किसी को खांसी है और आप खांसी से परेशान हैं तो शहद का इस्तेमाल कैसे करें ताकि आपकी खांसी ठीक हो जाए और आप आराम से रह सकें। तो आइए इसके बारे में मैं बताता हूँ। इसमें हम सबसे पहले शहद लेंगे, उसके बाद गर्म दूध। तो करना क्या है, गर्म दूध को शहद के साथ लेने से सूखी खांसी और अत्यधिक कफ होने के कारण सीने में होने वाली दर्द से राहत मिलती है। तो करना ये है कि गर्म दूध में शहद के 2 चम्मच डाल दें और इसे आप रात को सोने से पहले सेवन करें। शहद में कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं जो बहती नाक को खोलकर गले को शांत करती है। इसलिए अगर आपको खांसी है तो रोज सुबह और शाम खाली पेट 1 चम्मच शहद का सेवन जरूर करें और रात में सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में 2 चम्मच शहद डालकर पिएं। इससे खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाएगी और आप काफ़ी राहत महसूस करेंगे। अगर आप इसी तरह के ज्ञानवर्धक जानकारियाँ जानना चाहते हैं, आप हमारा ज्ञान की बात यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें।